तो हेलो फ्रेंड्स, देखिए आज मेरे पास जो है ये पल्सर 150 गाड़ी आई है। एक पल्सर 150 गाड़ी है और देखिए इसमें क्या प्रॉब्लम है। कस्टमर मेरे पास जो है क्यों लेके आए हैं इतनी दूर से जो है प्रॉब्लम होके। तो देखिए अभी अभी मैंने इसमें चेक किया गाड़ी में। तो देखिए कस्टमर बोल रहे हैं कि कुछ ही दिन पहले जो इसका इंजन का काम करवाया है कस्टमर ने, और अभी उससे जो है एक आवाज़ आ रही थी काफ़ी दिन से। गाड़ी को लगभग वो बोले, मैकेनिक को बोले कि एक सर्विस चलेगी गाड़ी तो उसके बाद आवाज़ बंद हो जाएगी। तो आवाज़ वगैरह जो है कुछ भी बंद नहीं हुआ गाड़ी का। और अभी 2000 किलोमीटर चलने के बाद जो है इस गाड़ी के अंदर ऑयल भी नहीं निकला। जब वो लोग मेरे पास लेके आए, उन्होंने ऐसे ही इधर से जा रहे थे तो उन्होंने चेक करवाया, गाड़ी को चेक करवाया तो मैंने बताया इसमें इंजन ऑयल भी नहीं है गाड़ी में। और गाड़ी में कुछ पिस्टन वगैरह को लेके जो है, कनेक्टिंग रॉड को लेके जो है प्रॉब्लम है। मैंने उनको ऐसे ही बताया एक बार टेम्परेरी, और बाकी मैंने बोला कि गाड़ी जो है खुलने के बाद जो है पता लगेगी। तो फिर उन्होंने जो है जब गाड़ी मेरे से खुलवाई तो अब मुझे भी यकीन नहीं हुआ कि 15-20 दिन या महीने भर पहले जो है काम करवाया और उसके बाद जो है ऐसी प्रॉब्लम आ रही है। तो देखिए इसमें क्या क्या प्रॉब्लम निकली है। एक महीने पहले ही जो है इस गाड़ी का जो है इंजन का काम हुआ है। और देखिए सबसे पहले जो है मैं इसका पिस्टन आपको दिखाता हूँ। ये देखिए फ्रेंड्स, इसका पिस्टन देखिए आप एक बार। और देखिए पिस्टन का जो कंडीशन है वो आप ऊपर नीचे से जो एक बार देख लीजिए अच्छे से इसका। देखिए पिस्टन सच में अभी का डाला हुआ है नया, और 25 नंबर का पिस्टन जो है इसमें उषा कंपनी का जो है पिस्टन डाला। पिस्टन भी बढ़िया डाला। और देखिए रिंग का सेटिंग्स मैंने देखा इसका। तो देखिए जो ऑयल एक्सपेंडर जो रिंग होती है नीचे वाली ऑयल वाली, उनका तो सेटिंग बिल्कुल मेरी तरह कर रखा है जैसे मैं करता हूँ, बिल्कुल बढ़िया कर रखा है क्रॉस बाय क्रॉस। पर जो कंप्रेसर रिंग है उनका देखिए गैप इस साइड में कर रखा है, दोनों का एक ही साइड में आ रखा है दोनों का। और दूसरा देखिए गाड़ी में ऐसा क्यों हुआ, कस्टमर की गलती है या मैकेनिक की कोई प्रॉब्लम है। देखिए दोनों साइड से पिस्टन देखिए, इसका पिस्टन अंदर से देखिए पिस्टन बिल्कुल जो है न्यू ब्रांड पड़ा है इसका। और दोनों साइड से देखिए पिस्टन की हालत देखिए आप इस तरीके। अब देखिए बात कहाँ आती है कि पूरे पैसे लेने के बाद भी जो एक पिस्टन पिस्टन डाल दिया इस गाड़ी के अंदर। और वाल की कंडीशन दिखाता हूँ मैं आपको। वाल पुराने वाले हैं इस गाड़ी के अंदर। ये देखिए वाल जो है बिल्कुल कटे हुए, वाल चेंज नहीं किए, वाल चेंज नहीं किए, हेड में कोई भी काम नहीं किया। और देखिए कैम शाफ्ट, इस गाड़ी में जो आवाज़ आ रही थी वो पिस्टन और कैम शाफ्ट से आ रही थी। कैम शाफ्ट का ये बेरिंग जो है पूरा टूटा हुआ है एकदम से। अभी वीडियो में जो है आपको दिख नहीं रहा होगा, बिल्कुल हिल रहा है ये बेरिंग। जो बड़ा वाला जो बेरिंग है 6302 का बेरिंग है ये बेरिंग का नंबर है। और देखिए बेरिंग जो है इस तरीके से हिल रहा है पूरा अंदर से इस तरीके से। ये देखिए दोनों साइड में हल्का प्ले होता है बेरिंग के अंदर, पर इतना प्ले नहीं चलता, इसमें बहुत ज़्यादा प्ले है। और ये आवाज़ कर रहा है और बार बार जो है टाइमिंग चेन को भी लूज़ कर रहा है। तो इसका टाइमिंग चेन भी चेंज नहीं किया और 4 से 5 हज़ार रुपये लिए सिर्फ और एक 700-800 रुपये का एक पिस्टन डाला और ऑयल डाला। ये ओरिजिनल की तरह आती है, बट आप इसमें निशान देखिए पूरी जो है घिस गई एक साइड से इधर वाली। और क्लच सेंटर और हब को जो है पूरा डैमेज कर दिया है। ये देखिए ये इसका सेंटर है। देखिए सेंटर का प्रॉब्लम देखो, हब सेंटर दोनों जो इसी तरीके की निकली है। और देखिए क्लच प्लेट जो है पूरी ख़त्म हो रखी है बिल्कुल एकदम से। ये देखिए, तो देखिए सप्लाई वाली दो क्लच प्लेट है, एक पिस्टन डाला, सप्लाई वाली क्लच प्लेट डाली, और कैम के बेरिंग भी चेंज नहीं करवाई। टाइमिंग चेन भी जो है इसका पुराना वाला है और वाल भी जो है पुराने वाले हैं। तो 1000 रुपये में काम हो गया। ऑयल डाल दिया इसमें, ऑयल भी पता नहीं कौन सा डाला था जिसकी वजह से इस तरीके से जो है प्रॉब्लम हुई है। तो देखिए इस गाड़ी, और भी सीजर गियर है इसका। सीजर गियर का टाइमिंग वगैरह किस तरीके से लेते हैं वो आपको मैं बताऊंगा। और अभी इसमें जो है परफेक्ट जो है कस्टमर को पूछता हूँ कि कम पैसों में काम करना है तो मैं इसमें 50 नंबर का पिस्टन बोर करवाऊंगा और इस बढ़िया तरीके से पिस्टन बोर करवाऊंगा, आपको दिखाऊंगा। और वो चलेगा भी पिस्टन इसका, और इसमें अच्छे से सेटिंग करवाऊंगा। तो हेलो फ्रेंड्स, तो देखिए मैंने जो पल्सर 150 का जो मैंने बताया था आपको, तो सीजर गियर वगैरह जो भी मैंने बाहर निकाल दिया है। और देखिए मैंने इसमें पिस्टन जो है वो न्यू बोर करवा दिया, और वो भी बहुत अच्छे से बोर करवाया है। क्योंकि फ्रेंड्स मैंने बोर इसलिए करवाया इस गाड़ी के अंदर में, पहले तो इसमें सिलेंडर किट के लिए कस्टमर को बोला, तो कस्टमर के पास जो है थोड़ा सा बजट का जो प्रॉब्लम था। वो बोले कि अभी मैंने जो है इस गाड़ी के ऊपर बहुत सारे पैसे लगाए हैं तो अभी ज़्यादा नहीं लगा सकता, तो आप एक बार के लिए इसको चला दो मतलब कम में। तो फिर ये जो है पहले मैंने इसका सेंटर जो आपको दिखाया था, ये देखिए नया जेनुइन लेके आया हूँ। ज़्यादा महंगा नहीं आता, जेनुइन 148 रुपये का है। ये इसकी वाल सील है, वाल मैंने पहले वाले रखे हैं, इसमें वाल सील नहीं डाली है, वाल्स को जो है दोबारा ग्राइंड करवाया। और ये इसकी टाइमिंग चेन है, तो इसमें भी देखिए मैंने जेनुइन डाले। और इसमें देखिए 50 नंबर का जो पिस्टन है
ये 50 नंबर का पिस्टन मैंने जो है इसमें बोर करवा दिया है, और वो भी बोर का जो फिनिशिंग है वो भी बढ़िया आता है, वो भी मैं दिखाता हूँ आपको। तो फ्रेंड्स देखिए ये इसका हेड है। और देखिए जहाँ तक बात कैम शाफ्ट की थी, कैम शाफ्ट में एनबीसी के दोनों बेरिंग्स जो है मैंने न्यू लगवा दिए। बेरिंग का मैं प्रॉब्लम बता रहा था आपको, इसमें पहले बेरिंग डाला था वो लोकल था तो वो ख़राब हो गया। अभी देखिए बेरिंग्स मैंने जो है कैम के दोनों नए डलवा दिए। कैम में प्रॉब्लम नहीं थी, कैम शाफ्ट ओके अपनी, बेरिंग जो है वो प्रॉब्लम कर रहे थे। और ये देखिए इसका हेड, तो हेड दिखा देता हूँ। हेड में पहले वाले जो वाल थे वो नए डाले हुए थे, तो मैंने ओरिजिनल वाल थे उन्हीं को दोबारा एक बार फेस करवा के ग्राइंड करवा के अच्छे से जो है मैंने इनको डाल दिया है। वाल सील वगैरह सब जो है मस्त एकदम अच्छे से बैठा दिया है। और ये देखिए इसका बोर का फिनिशिंग 15 mm का जो ऑटोमेटिक मशीन से जो है इसमें पॉलिश करवाया मैंने हाइड्रोलिक, तो उसी से क्या फिनिशिंग बहुत बढ़िया आता है। तो मैंने देखिए इसमें फिनिशिंग देखिए आप, तो कम बजट में जो है मैंने इसका ठीक काम किया है। और क्लच प्लेट की बात है, क्लच प्लेट जो है तो इसमें देखिए क्लच प्लेट आपको पहले वाली क्लच प्लेट जो है वो सप्लाई वाली है और वो न्यू है, उसमें से एक क्लच प्लेट जो है वो ख़राब हुआ है, तो मैं क्लच प्लेट को रीचेंज कर रहा हूँ। और देखिए कम बजट के अंदर मैं कौन सी गाड़ी की जो है क्लच प्लेट इसमें यूज़ कर रहा हूँ, पल्सर की है। तो मिंडा के अंदर जो है क्लच प्लेट आती हैं, बहुत बढ़िया क्लच प्लेट आती हैं, तो वो क्लच प्लेट जो है मैं इसमें यूज़ कर रहा हूँ। रिको, मिंडा ये सब जो है अपनी खुद की पैकिंग के अंदर जो है थोड़ा सा कम रेट में आ जाती हैं, तो कस्टमर के कम बजट की वजह से मैं जो है मैं काम कर रहा हूँ, बट काम भी जो कर रहा हूँ वो बढ़िया कर रहा हूँ एकदम। तो इस पिस्टन जो है इसका मैंने बहुत ही लूज़ करवा के अच्छे से सेटिंग करवाया है इसका पिस्टन अलग से, तो काफ़ी बढ़िया चलेगा। तो आप देखिए पिस्टन मैंने लगा दिया, रिंग का सेटिंग जो है मैंने उसी तरीके से कर दिया। अब जो है मैं फटाफट जो है इसको इसके अंदर जो है फिटिंग करके और फिर आपको जो है इसका साउंड सुनाता हूँ गाड़ी का, किस तरीके का साउंड आ रहा है इसमें। और वाइट स्मोक का प्रॉब्लम भी अपना जो है ख़त्म हो गया इसके अंदर, पहले वाला पिस्टन दिखाया। और ये देखिए सीजर गियर का टाइमिंग वगैरह जो है मैं इसमें सेट कर दूंगा किस तरीके से जो है टाइमिंग लेते हैं, तो मैंने इसमें टाइमिंग ले रखा है पहले से। और अभी सारी सेटिंग वगैरह इनको वॉश करके और टाइमिंग चेन वगैरह मैंने जो है इसमें कुछ चीज़ें जो है आप जेन्युइन डाल दें कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि बजाज की पार्ट्स तो वैसे ही जो है ज़्यादा कॉस्टली नहीं आते, तो मैंने लगभग इसमें सारी चीज़ें जो है चेंज कर दी हैं। तो अभी जल्दी से मैं जो है इसका फिटिंग करता हूँ, फिर आपको जो है गाड़ी का जो है ओवरऑल जो कंडीशन है वो दिखाता हूँ किस तरीके से जो है काम होता है अपना। तो फ्रेंड्स अपना पल्सर 150 का जो टाइमिंग है आप देख लीजिए एक बार, अपना जो है टी का मार्क ऊपर है, दोनों लाइंस जो है वो यहाँ पर है। और पिस्टन पे देखिए नीचे जो जीपीटी पिनियन गिरा रही है उस पर देखिए। तो फ्रेंड्स पिस्टन अपना टॉप पे लेने के लिए जीपीटी गियर का जो पिनियन है उसका जो देखिए एक मार्किंग है ऊपर, इस मार्किंग को अंदर वाली एक मार्किंग है उससे मैच करना है। और टाइमिंग चेन को देखिए टी मार्किंग जो आ रहा है अपना पर टॉप, और दोनों जो लाइंस जो है अपने इस पोजीशन पे हैं, दोनों स्टेट में है, और अपना पिस्टन जो है टी मार्क पे ऊपर। तो ये अपना जो है पल्सर 150 का जो है टाइमिंग है कंप्लीट। और अभी सीजर गियर का जो है फिटिंग करने वाले हैं।